आपको क्या पता है, हाल ही में हमारे देश भारत को एक न्यू राष्ट्रपति मिली हैं, द्रौपदी मुर्मू। उसको तो आप जानते ही होंगे, उसकी आवाज आपने नहीं सुनी तो सुन लीजिए जल्दी से। जब सफर शुरू हुआ तो सोचा था कि आप यहाँ तक पहुंचेंगी? मैं तो कभी भी नहीं सोचा था कि मैं एक गवर्नर बनूंगी, लेकिन इतना जरूर मैं सोची थी कि मैं थोड़ा क्योंकि मेरे जो फैमिली बहुत गरीबी थोड़ा मैं फाइनेंशियली उनको सपोर्ट करूं, इसीलिए थोड़ा पढ़ लिख के ऐसा बन जाऊं कि मुझे थोड़ा नौकरी मिल जाए। लेकिन मुझे पॉलिटिक्स में जाना, ये गवर्नर बनना, ये मैं कभी सोची नहीं थी। मेरा पढ़ाई गांव में हुआ। मेरा गांव उड़ीसा के मयूरभंज जिला के रिमोट गांव